अस्सलाम वालेकुम। आज मैं जा रहा हूँ लाल कलंदर शहबाज की मज़ार पर। जो भी रास्ते में मनाज़र आएंगे वो इंशाल्लाह मैं रिकॉर्ड करूँगा और आप तक पहुँचाऊँगा। और कितना रेलगाड़ी में किराया आता है सारी बातें इंशाल्लाह आगे चल के आप तक शेयर करूँगा। तो अभी इस वक्त मैं मौजूद हूँ जामशोरो में। बिल्कुल आप देख सकते हो ये फाटक है और यहाँ से ट्रेन गुज़र रही है और जो भी रास्ते में मनाज़र आएंगे वो आप तक शेयर करूँगा। और भी बहुत सारी इंशाल्लाह बातें होंगी आगे चल के। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यहाँ मैं आपको बताता चलूँ कि जिस रेलगाड़ी में मैं सफ़र कर रहा हूँ उसका कितना किराया है और कौन से रेलगाड़ी है। ये दोस्तों इस रेलगाड़ी का नाम है दड़ो। ये पहले जो है प्राइवेट हुआ करती थी। इसका किराया था तकरीबन 400 या 450 था, लेकिन अब जो है सरकारी ये रेलगाड़ी हो चुकी है दड़ो। ठीक है, ये दड़ो जो है ना रेलगाड़ी ये सरकारी हो चुकी है। इसका जो किराया है वो भी कम कर दिया गया है। ये नहीं, पहले किराया 400 था, अब 270 हो चुका है इसका किराया। और जो छोटे बच्चे हैं उनका जो हाफ़ टिकट होता है वो 100 रुपये होता है और जो बड़े लोग हैं उनका किराया 270 होता है। तो माशाल्लाह जो सफ़र है हमारा वो बहुत अच्छा गुज़रा है और अच्छी स्पीड है इसकी। लेकिन जामशोरो से हमने सफ़र स्टार्ट किया था तो ये रेलगाड़ी तकरीबन इसको 11:45 बजे आना था, लेकिन 12:30 बजे ये रेलगाड़ी आई थी स्टेशन पे। तो हमने सिंध यूनिवर्सिटी से अपने सफ़र का आगाज़ किया है और हम इंशाल्लाह 7 शरीफ पे उतरेंगे। और ये पार्ट 2 है और पार्ट 1 भी मैं अपलोड कर चुका हूँ पहले से। और जो मैंने पार्ट 1 अपलोड किया है वो मैंने सफ़र किया था बदीन से लेकर जामशोरो तक, बाइक पे मैंने सफ़र किया था। अब जो हमारा जो है ये दूसरा पार्ट है तो ये सफ़र हो रहा है जामशोरो से 7 शरीफ तक। और इंशाल्लाह मैं 10-10 मिनट की जो है वीडियो बनाकर आप तक पहुँचाऊँगा। आगे जो बड़े बड़े पहाड़ आने वाले हैं वो भी इंशाल्लाह आप तक शेयर करूँगा। और आगे अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक लाजमी कीजिएगा ताकि तमाम आने वाली वीडियो सबको मिलती रहे। अगर आप फेसबुक पेज पे हमारी वीडियो को देख रहे हो तो हमारे पेज को फॉलो करें। अगर चैनल पे देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें तो तमाम आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें। तो माशाल्लाह यहाँ पे पुल वगैरह का काम भी चल रहा है, आप देख सकते हो। उसके अलावा यहाँ पे बड़े बड़े पहाड़ देखने को मिल रहे हैं और बिल्कुल हम जो है